ये है ना? कार का ये बोलो थोड़ा देर कार पे खड़ा हो जाइए। भाग गए। नहीं सर। इसको कैसे अंदर कवर यहीं से लगवा दिए। नहीं ठीक है। स्कैनर अंदर क्या देखना है? बोलो उसको पेमेंट कर दो 17,000 के आसपास, लेकिन उससे पहले उससे बिल लो पहले सर। नंबर बता दो। प्रियंका कर रहे हैं। हाँ हेलो भेजिए, फिर हम हार्ड कॉपी लेने आ जाएंगे। जब बोलिएगा हम आ जाएंगे। आ जाएगा 10 से 12 नहीं 45 से 50 दिन घर पे ही आएगा ना। हाँ जो आधार सटवा दीजिए। आधार के नाम पर आधार उनका होगा वहाँ। बाहर नहीं
अंदर भी लगा दो, इसको भी लगा दो। इधर पे खोल के इसको यहाँ से बंद करेंगे। ये पाउज हो जाएगा, बंद करना है तो ये बैक करना है। बेकार इधर है, जा इधर। चलो कटो, जाओ। नीचे से बनाइए, नीचे से। हवा लेना पड़ेगा कहाँ? क्या सर? टायर में हवा नहीं लेना पड़ेगा, हवा कमी, नया गाड़ी है ना सर, तो हवा थोड़ा प्रेशर कम ही रखा जाता है। तो लेना पड़ेगा। चेक करवा लीजिएगा। ऐसे ट्यूबलेस है सर। रवि सीट बेल्ट लगवा दो। टोनी एक ई रिक्शा टाटा।